बिलफर्ज़ गरीब की बच्ची की शादी हो भी जाए अब शादियों का सीजन है शादियाँ जोर जोर से हो रही हैं, अगर किसी गरीब की बच्ची की शादी हो भी जाए हजरत फिर आगे का जो है, वो उसको जीने नहीं देता मैंने ये बात सुनी है कि एक साहिब ने ना अपनी बीवी को घर से निकाल दिया और बोला कि जब तक जहेज पूरा नहीं ना लेके आती मेरे घर में ना आए हज़ूर पाक ने व सलाम ने शाद फरमाया कि जो बंदा जहेज़ की डिमांड करता है कि इतना चाहिए मुझे वो बंदा लानती है हज़ूर पाक ने व सलाम ने लानत फरमाई है अब यहाँ पर हज़रत जी ग़रीब की बच्ची की शादी हो रही है लड़के वालों की तरफ़ से सौ दो सौ बंदा जा रहा है यार कोई जंग पर जा रहे हो तुम तो लोग वो गरीब बंदा है पता नहीं कैसे कैसे उसने पैसे इकट्ठे करके उधार ले लेके ले अपनी बेटी की शादी का अरेंज किया है और तू 200 300 बंदा लेके जा रहा है और फिर फ़ोन भी करेंगे हजरत किसी चीज़ में कमी नहीं आनी चाहिए हमारे इज्जत का ख़्याल करना वो तो खाक इज़्ज़तदार है मेहमान तो उनके घर लेके जा रहा है वो तेरे मेहमानों की इज्जत कर रहे हैं तो खाक इज़्ज़तदार है तुझे तो चाहिए था हमें तो चाहिए ये था ना हजरत कि हमने जब से दीन से दूरी इख्तियार हमारे मामला ख़राब हुए हमें चाहिए तो ये था कि हम निकाफ़िल मसाजिद का एहतमाम करें निकाह मसाजिद में होते हैं तो ये सारी खराफात से हम बच जाते हैं अब अगर एक गरीब की बच्ची की शादी हो गई है अब उसे अगर घर में कोई नुकसान हो जाए कुछ भी हो जाए तो उसको बातें सुननी पड़ती सास उसको जीने नहीं देती सुसर उसको जीने नहीं देता शोहर उसको जीने नहीं देता छोटी सी गलती पर हजरत जी बात तलाक पे पहुंच जाती है मार कुटाई पे आ जाती है क्या कसूर है यार गरीब की बच्ची का अब एक बाप ने पत्नी किस तरह पैसे इकट्ठे कर कर के अपनी बेटी को विदा किया कि मेरी बेटी अपने घर को पहुंचे और ख़ुशी खुशी, खुशी रहे जरा जी हमने उसके साथ क्या किया मैंने अपनी इन गुनहगार आँखों से देखा है कि वालदे अपनी औलाद को अपनी बच्चियों को जहेज़ में वो वो चीज़ें भी दे रहे होते हैं जो उन्होंने कभी नाम ही नहीं सुना होता देखी भी नहीं होती पता ही नहीं होता लेकिन देनी पड़ती है हमारा मुआरह जो है वो इस वक्त जो है फिरौन बन चुका है डिमांड है हज़रत आप देखें आप सर्वे करें गरीब लोगों के घरों में जितना भी बच्चियाँ बैठी हुई हैं सारी जहेज की वजह से बैठी हुई और हज़रत ये भी मैं आपको बता दूँ जो आपको अच्छी बीवी जो है वो गरीब के घर से मिलेगी ना वो अमीर के घर से नहीं मिलेगी दीनदार लड़की होगी वो हो, बापरदा होगी बाज्ज़त होगी घर को संभालने वाली होगी लेकिन हज़रत हम कहते हैं जी हमें तो जहेज़ चाहिए और फिर देखने आते हैं लोग एक चीज़ का हो यार ये तो चीज़ आई नहीं जो आपने घर से लेके आओ अरे बदबक पता नहीं वो पहले इतना सारा जहेज इकट्ठा किया पता नहीं कैसे किया तो और डिमांडें कर रहा है तो और चीज़ें मांग रहा है चाहिए तो ये था तो उसे कहता कि जहेज की ज़रूरत नहीं जितने बंदों का खाना पकेगा हम पकवाएँगे हमारे पास है हमें रब तला ने दिया है लड़की वालों पर बोझ तो ना ना बनते अब उसकी शादी हो गई या छोटी सी गलती हुई गई जी सबको बुला लिया अब जवाई जो है दामाद साहब जो हैं लहजे में तल्खी आंखों में गजब लाल सुरख आंखें करी हुई है उसे अब अपने ससुराल वालों को बुला के कहते हैं कि आपकी बेटी ने यह गलती की है इसको समझाएँ आपकी आप बेटी ने यह गलती की है इसको समझाएँ आप हम इसको अपने पास नहीं रखेंगे अगर इसने दोबारा ये गलती की तो बाप जो होता है ना हजरत वो सफ़ेद दाढ़ी के साथ अपनी बेटी के पास जाता है और जाकर कहता है कि बेटा तेरी तो शादी हमने कर दी है पीछे तेरी बहनें और भी बैठी हुई उनका ख्याल कर लेना यह मुआशरा फिरौनी मुआशरा बन चुका है अगर तू घर को वापस आएगी ना तलाक लेके तो लोग तेरी बाकी बहनों को कबूल नहीं करेंगे वो कहेंगे इनका घर अच्छा नहीं है बड़ी को तलाक होगी पता नहीं छोटी किस तरह की होंगी तो बेटा मर जाना वापस ना आना फिर वो बाप फिर वो माँ अपनी बेटी को समझा रही होती है कि बेटा घर से आई थी लाल जोड़ा पहन के अब जब वापस आओगी ना तो सफ़ेद कफन में आना ऐसे ना ना घर में वापस पीछे तेरी और बहनें बैठी हुई हैं फिर वो औरत फिर वो लड़की मजबूर हो के सारी ज़िंदगी उस फिरौनी ससुराल में गुजार देती है लेकिन उफ तक नहीं करती बताती नहीं किसी को कि मेरे साथ क्या गुजर रही है सारी ज़िंदगी गुजार देती है कि कहीं मेरे अब्बा को पता चल जाएगा मेरा अब्बा तड़प उठेगा कि मेरी बेटी के साथ क्या हो रहा है ज़रा आज हम बर्दाश्त करते हैं कि हमारी बेटी के साथ कोई इस तरह करें मेरी छोटी सी बेटी है उसको अगर चोट लग जाए मुझसे बर्दाश्त नहीं होती अगर उसको इतना बड़ी बड़ी तकलीफ़ें मिलें मैं बर्दाश्त कर सक नहीं कर सकता मुझे पता है मेरा कौन सा बाप अपनी बच्ची की इतना बड़ी जो है ना वो जुल्म बर्दाश्त कर सकता है कोई नहीं करता लेकिन ये बेटी की हिम्मत है कि फिरौनी ससुराल में सारी ज़िंदगी गुजार जाती है उफ तक नहीं करती फिर वो बूढ़ा बाप सफ़ेद दाढ़ी के साथ लहजे में नरमी है सर झुकाए हुए अपने सर की पग उतार के ना हजरत ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूँ ये इस तरह होता है इस तरह होता है लेकिन हमें बताया नहीं जाता ये इस तरह होता है कि एक बाप जो है ना सफ़ेद दाढ़ी के साथ अपने सर की पग उतार के ना अपने दामाद के पैरों में डालते कि बेटा अब, अब माफ़ कर दे बेटा अब माफ़ कर दे दोबारा ये गलती नहीं करेगी सास होती है वो अपने सर की चदर उतार के अपने दामाद के पैरों में डाल देती है कहती कि बेटा अब माफ़ कर दे दोबारा ये गलती नहीं करेगी दोबारा इस तरह की कोई कोई हरकत नहीं होगी तो इसको माफ़ कर दे फिर वो पता है वो क्या कहता है वो फिर फिरौनी तबीयत है ना उसकी फिर वो कहता है अच्छा अच्छा ठीक है इस दफ़ा तो मैंने माफ़ कर दिया अगर अगली दफ़ा दोबारा ये गलती करेगी तो हम माफ़ नहीं करेंगे यार ये हमारा मुशरा रह गए ये एक बेटी के साथ उसके घर में रवैये हैं हमारे तो फिर हमारे माशरे में म इससे बड़ा और क्या होगा ये हमारा मुशरा तबाह बर्बाद नहीं होगा तो और क्या होगा ज़रा